हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल ट्रैवल टू एक्सप्लोर लाइफ। और आज हम आए हुए हैं यहाँ पे अपनी बाइक की सर्विस कराने के लिए, जो कि रिठाला मेट्रो स्टेशन के पास में है। और ये अब हम पहुँच गए हैं और ये हमारी बाइक की सेकंड सर्विस होने वाली है। और इसमें देखते हैं कि क्या क्या होगा सेकंड सर्विस में, और जो कि नेक्स्ट राइड पे जाने के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। चलिए अब हम देखते हैं आगे क्या क्या होता है सर्विस में। भाई अब हम पहुंच गए हैं अपना सर्विस सेंटर। ये हमारी सेकंड सर्विस है, तो देखते हैं इसमें क्या क्या होता है। भाई बताओ क्या क्या होगा इसमें अब। हमारा चेक इन टॉप, चैन लूप, चैन क्लीन, ड्राइवर। अच्छा, बाकी एक बार चेक कर लो। ठीक है, चलो अब जाएगा भाई हमारा काला घोड़ा अंदर तैयार होने नेक्स्ट राइड के लिए। चलो देखते हैं। ये भाई भी आए हुए हैं अपनी सर्विस कराने के लिए। कौन सी है? मिटियोर, रॉयल एनफील्ड मिटियोर। ये भाई पूरी फोटो हो रही है हमारी बाइक की, किस कंडीशन में है, कैसे है। उसके बाद अब अंदर जाएगी थोड़ी देर में। गाड़ी कहाँ खड़ी करते हो? गाड़ी तो भाई मैं रोड पे ही खड़ी करता हूँ, जैसे तुम्हारी खड़ी हुई है ना ऐसे। हाँ, ऐसे ही कर रखा भाई मैंने। बच्चे हैं ना, ये तो लैमिनेशन करवा रखे तब ये हाल है, नहीं तो पेल देते ही होती ना। हाँ तो अच्छा पटकार लगता है। हाँ। अरे भाई पहले इस पे मैंने सेरेमिक कराई, सेरेमिक के बाद फिर इस पे मैंने लैमिनेशन करानी पड़ी। आ गया भाई। हाँ, हेमंत का नाम से। वो मेरा नंबर भी था, वो चेंज हो जाएगा ना, वो किसी और के नाम पे था ना, कर दिया था ना उसके लिए। कितने का क्या क्या बनेगा? सेकंड सीरीज में आपका इंजन ऑयल चेक एंड टॉप अप है। 100 रुपये अमाउंट लगा रखा है, अभी जितना भी अमाउंट होगा वो बाद में आएगा आपका। अच्छा, इंजन जितना डलेगा। क्लीन 20 रुपये की ड्राइव, जनरल चेकअप, नेट बोल्ट है। टोटल अमाउंट है 360 रुपये। ठीक है, बस ठीक है भाई, कम अमाउंट में काम चल गया। ये है रॉयल एनफील्ड का रोड साइड असिस्टेंस, जिसका प्राइस दिया हुआ है, तो ये भी आप ले सकते हैं रॉयल एनफील्ड से। और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि कभी भी रोड पे कोई भी आपको रिक्वायरमेंट पड़ सकती है। तो एक बार प्लीज़ जब भी रॉयल एनफील्ड में आए तो एक बार ये रोड साइड असिस्टेंस अपनी ज़रूर चेक करें। और देखते हैं आगे गाड़ी कब कहाँ पहुँची है। ये भाई हमारी गाड़ी लग चुकी है प्लेटफॉर्म पे, अब इसकी सेकंड सर्विस है। उसमें लगे हुए हैं, कुछ क्या क्या करेंगे देखते हैं। वैसे सेकंड सर्विस में क्या क्या होता है भाई? इसमें सेकंड सर्विस में क्या क्या होगा? ऑयल टॉप अप और एयर फिल्टर की क्लीनिंग होगी, चेंज होगा क्लीनिंग। और चैन लुब्रिकेंट। ठीक है भाई, क्या नाम है भाई आपका? सलीम भाई के पास आई है हमारी बाइक। देखो ये करते कितना अच्छा काम जैसा हम देखते हैं। राइड से पहले पूरी बाइक फिट होनी चाहिए, नहीं तो फिर आगे जाके प्रॉब्लम होती है। तो जितना पॉसिबल है उतना हम करवाएंगे काम इस पर अच्छे से। एक एक चीज़ें, नट बोल्ट वगैरह सब। चैन भी काफ़ी गंदी हो गई है।
लुब्रिकेंट आ गया है। चाहिए भाई हर 1,000 किलोमीटर पे लुब्रिकेंट करा दो। लाइफ कितनी होती है वैसे चैन की, फिर भी अंदाजा 15,000 पे चैन सेट चेंज कराना पड़ेगा। भाई ऑयल टॉप अप हो रहा है हमारा, ऑयल डालेंगे। ये रॉयल एनफील्ड वालों का ही ऑयल है और ये है लुब्रिकेंट करने के लिए प्लीज। ये टॉप अप 1 लीटर में एक उसमें कितना होता है वैसे कंप्लीट कितना? 1 लीटर डालना चाहिए। 1 लीटर 700 ग्राम। 1 लीटर 700 ग्राम कंपनी की तरफ से। ऑयल टॉप अप हो रहा है, 150 से 200 ग्राम ऑयल तक। 150 से 200 ग्राम इसमें ऑयल डलेगा। अच्छा, जैसे कैस्ट्रोल वगैरह कंपनी का ऑयल है हमारे पास तो वो भी डाल सकते हैं? ये ऑयल थोड़ा अपडेट है। अच्छा, ठीक है। उसके ऊपर जैसे मेंशन होता है ना प्रॉपर कैस्ट्रोल का। के बाद 10,000 किलोमीटर में चेंज होती है। हाँ। इसमें सिर्फ ऑयल टॉप अप होती है। अच्छा, अब जब हमारा नेक्स्ट ऑयल कब डलेगा? ये आपकी दूसरी है। ये दूसरी सर्विस है। 6 महीने बाद 6 महीने बाद ऑयल चेंज होगा पूरा। 10,000 किलोमीटर चलती। अभी तो 1200 के आसपास चल रही है। पहले तो करवा दीजिए। हाँ, पहले करवा 6 दी। महीने। हाँ, वो 6 महीने हो गए। आप 6 महीने के बाद अब 6 महीने के बाद फिर डलवाना पड़ेगा। वैसे 1 लीटर 700 ग्राम ऐसे डलता है ना। ऑयल टॉप अप हो गया भाई। अब ग्रीसिंग होगी बस। सेकंड सर्विस पे ज़्यादा नहीं होता, ऑयल टॉप अप होता है, ग्रीसिंग होती है, नट बोल्ट चेंज होते हैं, चैन लुब्रिकेंट होती है। नट बोल्ट अगर कोई ख़राब होता है, या वैसे तो होता नहीं है, अगर ख़राब होता तो चेंज हो जाएगा, नहीं तो फिर टाइट हो जाते हैं। बाकी इसकी एक ड्राई वॉश होगी अभी, इतना ही है बस। हाँ, ये थोड़ा सा ना क्लच देख लेना, ये टाइट सा हो रहा है। देखो ठीक है, ये ज़्यादा दूर से जाके ये भाई अपना काला घोड़ा तैयार होकर आ गया है। पूरी सर्विस हो गई है इसकी।
जो भी सेकंड सर्विस होनी थी। अब चलते हैं अपना सेकंड काम करवाने के लिए। हेलमेट पे काम करवाना थोड़ा सा और एक्सेसरीज़ वगैरह लेनी है।